आपके पास ओप्पो F27 Pro है, 27 Pro Plus है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे स्क्रीन लॉक साउंड को आप टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। स्क्रीन को अगर आप लॉक करते हैं तो जो साउंड आता है उसको ऑफ़ करने के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग पे जाने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको मोर साउंड पे क्लिक करना है। लॉक स्क्रीन साउंड को बंद कर लेंगे, यहाँ से बैक कर लेंगे। इसी के साथ आपको वैसे और भी साउंड के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्क्रीनशॉट का साउंड हो गया, ये रहा, डिलीट का साउंड, टच साउंड, डायल पैड साउंड, आप इनको भी बंद कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए हमने लॉक स्क्रीन का साउंड बंद कर लिया। तो जब भी आप पावर बटन दबा के स्क्रीन को लॉक करते हैं, स्क्रीन का लॉक खोलते हैं, कोई भी साउंड आपको देखने को नहीं मिलेगा, एकदम साइलेंट तरीके से आप फ़ोन ऑपरेट कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पर क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।